खांसी अगर आपकी सूख गई है, खांसने से सीने में दर्द बन रहा है, लंबे समय का खांसी हो या कुछ ही दिनों का खांसी हो, ये घरेलू नुस्खा आप सभी के लिए है। नमस्कार, मैं सोनू कुमार हेल्थ रेट में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आइए जानते हैं घरेलू उपचार कैसे करें। सबसे पहले 100 ग्राम शुद्ध घी लेंगे। शुद्ध घी को कढ़ाई में गरम करेंगे। गरम करने के पश्चात 100 ग्राम छोहाड़े लेंगे और गरम कढ़ाई जिसमें घी है उसी में उसको डाल देंगे और उसको भूनेंगे। भूनने के पश्चात उसको बाहर निकाल लेंगे, थोड़ा ठंडा होने देंगे। फिर उसके बाद 2 छुहाड़े सुबह में, 2 छुहाड़े दोपहर में और 2 छुहाड़े रात में सेवन करेंगे। ऐसा लगातार 2-3 दिन तक करने से आपकी जो खांसी सूख गई है, बलगम नहीं निकल रहा है, ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है, सीने में दर्द बन गया है, ऐसी समस्या से जल्द आपको ये राहत दिलाएगा। ये इस्तेमाल सभी वर्ग के लोगों में आप कर सकते हैं। मिलते हैं अगले उपचार अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।